So that's a fair system. Yeah, yeah. अच्छा मुझे अपने बारे में बताइए. What, how do your parents feel? I mean, if I had kids. जो हर साल नॉमिनेट हो जाए और सब इतने टैलेंटेड हो और सब इतने आर्टिस्टिक हो तो क्या तासुरात होते हैं पेरेंट्स? आई थिंक दे आर यूज्ड टू इट नाउ, दे डोंट केयर. अच्छा माय मॉम मस्ट बी वाचिंग दिस शो एज वेल, अभी भी बैठी होंगी. दे आर बिगेस्ट फैंस, बिगेस्ट, दे मोटिवेट अस द मोस्ट. और कल भी वो उमेर भाई वाज डूइंग अ like an unplugged gig somewhere. So she was, she, they couldn't come. Facebook live pe tumhe dekh rahe the. So cute. They everywhere, they always humne hamesha pata hota hai ki hum kya kar rahe hain. Aur wo bada ajeeb sa lagta hai jab aapke parents aapko follow karna shuru kar de social media aur unhe har cheez pata ho. So ab thoda sa khayal rakhna padta hai ki yaar ye harkat karne se pehle ammi abbu dekh rahe hain. Acha kisi ne kisi koi update aati hai koi ne kisi ne kisi ne apna phone live kiya hoga wahan pe aur wo pata lag jayega kisi na kisi. Itne constant followers hain unke, they really. Well, how does that feel having your parents as your fans? It's so cute. It is cute, or thoda sa ek certain kind of pressure bhi hota hai iska, aur bada khayal bhi rakhna padta hai. You have to be at your best at all times. Aur khushi bahut hoti hai. I would like ke jitne bhi parents hain, main un sabko ye kahunga ke apne bachon ko please unhe grow karne dein into whatever they want to be. Agar koi artist banna chahta hai unko banne dein artist. I'll be very honest with you. I finished my education. Education is first and foremost. लेकिन अपने बच्चों की dreams को realize करें, उनके potential को समझें. हो सकता है कि आपका बच्चा engineer बनके normal जिंदगी गुजार ले, लेकिन कुछ और अपनी मर्जी का करके बहुत अच्छी जिंदगी गुजार ले. Yeah, and that's what our parents taught us as well. तो उन्होंने हमेशा ये कहा कि जो करना है करो करो, as long as you can make it work for yourself. That's amazing. अच्छा मुझे ये बताएं उज़ैर, you're the youngest, right? No, I have a younger brother as well. But he's not in the mainstream अभी नहीं है ना. So मतलब you're the youngest in the upcoming talent in the family. तो how easy was it for you? मतलब बाकी भाई क्योंकि एक दफा rebellious हो चुके हैं, एक arts के उसमें जा चुके हैं. Because you know हमारे माँबाप का usually होता है जब आप उन्हें बोलते हैं मैंने singer बनना है या मैंने artist बनना है तो कहते बेटे इसके लिए degree नहीं चाहिए. पहले doctor बन जाओ फिर गा भी लेना, पहले ये बन जाओ फिर ये भी कर लेना. तो जब trickle down होता है तो was it easier to convince them? I mean, there was no convincing. Firstly, हमारे parents बिल्कुल ऐसे नहीं हैं. उनको किसी चीज़ में भी convincing नहीं चाहिए होती. अच्छा, they're happy with whatever their kids are happy with. अच्छा, so they're very cool like that. तो उनके लिए ये कि बच्चा खुश है तो हम भी खुश हैं. मैं आपके parents को किसी दिन एक parenting के उसमें जो है invite करूँगी यहाँ पर कि please जो बहुत ढेर सारे parents हैं जो नहीं allow करते अपने बच्चों को, you know, let them go, let them flourish. But otherwise, I think in other ways it became very very easy for me because of them things became easy for me musically. I mean, सबसे पहले तो यासिर ने बहुत अरसे पहले म्यूजिक करना शुरू किया और मैं उस जमाने में यासिर के कॉन्सर्ट्स पे वो छोटा सा हैंडीकैम लेके खड़ा होकर वीडियोस बनाता था. अच्छा. और मतलब म्यूजिक भी नहीं करता था. तो ऑब्वियसली वो हमारी पहली इंस्पिरेशन था और उसको देखना और देखना कि यासिर स्टेज पे गा रहा है, डांस कर रहा है, लोग सुन रहे हैं, लोग इंजॉय कर रहे हैं, वहां से इंस्पिरेशन मिलना शुरू हुई. और यस, सबसे ज्यादा मुश्किल टाइम, सबसे ज्यादा हार्डशिप यासिर ने देखी. उसके बाद फिर आई वुड से कि हाँ मैंने देखी. फिर बाय द टाइम उज़ैर वाज गेटिंग इनटू दिस तो कितना सब कुछ ईज इन हो चुका हुआ था, एक फ्रेमवर्क बन चुका था. एल्डर ब्रदर इन द सेम इंडस्ट्री बिकॉज़ पीपल नो यू. वी रियली ट्राई टू मेक हिम कंफर्टेबल. जब आपका कोई अपना आ रहा होता है तो आप उससे कंफर्टेबली भी करते हो, आप रिकॉर्डिंग्स में भी हेल्प करते हो, आप प्रोडक्शन में भी हेल्प करते हो. सो एंड बहुत सारे बच्चे हैं पाकिस्तान में, बहुत सारा टैलेंट है जिसको मैं देख के ही कहता हूँ कि उन्हें सपोर्ट करें. अगर आपको लगता है आपका भाई अच्छा है, आपका आपकी बहन अच्छी है, उसके पास कोई टैलेंट है, अगर वो कुछ करना चाहती है तो प्लीज सपोर्ट करें उन्हें. और बड़े जो होते हैं उनकी सपोर्ट से छोटों को अभी मुझे लगता है कि अभी मुझे लगता है कि हमारे बड़ों ने हमें बहुत कम मौका दिया सपोर्ट का. और I'm still complaining is कि मैं कंप्लेन करके ये अपने छोटों के लिए ज्यादा करना चाहता हूँ कि जो अब यंगस्टर्स आ रहे हैं उनको मैं आई वांट टू गिव देम
chances. I want to give them, you know, mauke dena chahta hoon. Acha, batao ki aapne bahut achhi baat ki hai, because not just at home, sirf aapke family structure nahi change ho raha hai, balki even education systems jo hain, wo bilkul wo kitabi padhai se hat gaye hain. You know, unhone bhi ek recreational si extracurricular mein bhi jo hai ye sab kuch dal diye, aur aapko mauka diya ki sirf aap yahi pe nahi guitar baja ke ya piano pe kuch ga ke nikal jayenge, you can make a career out of it. And obviously, hum logo ko lagta hai ye jo aapne bhi thodi se pehle baat ki ke नहीं इसके लिए कुछ कोई इसके लिए कोई पढ़ने की जरूरत नहीं होती है. मैं बिल्कुल डिसएग्री करूंगा आपसे. और जो लोग ये सोचते हैं कि आपको आप म्यूजिक कर सकते हैं बगैर म्यूजिक पढ़े, नहीं कर सकते आप. अगर आपके पास एक ऑप्शन है जिसमें आप म्यूजिक पढ़ सकते हैं, अच्छा, तो प्लीज पढ़े. आई विल स्टॉप यू देयर. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि म्यूजिक पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है और आप लोगों ने पढ़ा है इसमें. और उसके बाद म्यूजिक पढ़ने के बाद एक्टिंग करना कितना आसान होता है, बिकॉज यू डिविएटेड फ्रॉम दैट टू एंड यूर वो भी एक अच्छा काम कर रहे हैं, उस पर भी बात करते हैं. हमारे पास एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक्टिविटी है जो मैं दोनों भाइयों से पूछना चाहूंगी. आपके सवाल आपके जवाब सेम नहीं हो सकते. अच्छा, ठीक है. यू कैन अग्री और यू कैन अग्री टू डिसएग्री और व्हाटएवर, बट आई वुड वांट कि इनोवेटिव से सजेशंस आए. ठीक है उज़ैर, जाग जाओ. विल ट्राई. जाग जाओ. ठीक है. तो कुछ हमारे पास पर्सनालिटीज हैं, सो मोस्ट ऑफ देम आर सिंगर्स, एंड आई वुड वांट कि अगर ये सिंगिंग ना कर रहे होते तो आप इनके लिए क्या करियर सजेस्ट करें. सो दैट्स क्यूबी. एक्टर. क्यूबी कुड बी अ लाइक अ टॉक शो एनालिस्ट, लाइक शी टॉक्स अबाउट लाइक यू. अच्छा, एनालिस्ट. शी टॉक्स अ लॉट लाइक मी. अच्छा, सो शी कुड बी अ होस्ट, यू आर सेइंग. शी इज गुड एट टॉकिंग. ठीक है. एंड व्हाट डिड यू से? एन एक्टर, आई गेस. एन एक्ट्रेस. ठीक है जी. अगला. कोमल रिजवी. डिजाइनर. She could be a designer. Yeah. I think she could be a designer. Yeah. Does she dress so well? Yeah, I mean she dresses well. I mean, अच्छा. Yeah, she dresses. उज़ैर, आपको पता है कौन है? हाँ पता है. I haven't heard much of her music, but I know her. Yeah, she could be a, by the looks of it, she could be a model, I guess. अच्छा, modeling. Next. Misha. Misha. बहुत ही अमेजिंग एथलीट. निशा जो भी करती है अच्छा ही है. एथलीट, सुपर वुमन. आई मीन ह्यूज फैन. शी इज अ ग्रेट एक्टर, शी इज अ ग्रेट सिंगर. आई फील लाइक या शी कुड बी अ ग्रेट मॉडल एज वेल. शी वाज ऑलरेडी अ मॉडल. अच्छा, क्या हो गया? एथलीट टाइप हो सकती है ना. तो एथलीट मैंने बोला, तुमने कुछ और बोला. कुछ और बोला. दैट्स बीन टेकन. मेरा भी यही है. डू यू थिंक शी कुड लाइक फुल टाइम actress career like in movies and everything, but she's just yeah. with you, right? she is a full time actress, and she but she's one thing that is good about her, that is she's very selective. Acha, that's good. Selective kaam karte hai. That's good. Acha kaam na, acha kaam karte hai ji. Zain inka aapne latest gana agar suna hai to Rabi Peerzada. Yes. हाँ. Have you heard the latest song? नहीं, शुक्र है. नहीं, मैं नहीं जानता. नहीं सुना. I would really want you to go. सुनिएगा जरूर. मुझे इनके बारे में ज़्यादा नहीं पता, लेकिन ये क्या हो सकती थी? ये एक Facebook sensation हो सकती थी. अच्छा. सोशल मीडिया. हैं हैं. अभी भी हैं. Already भी हैं. जी उज़ैर. अच्छा, इनका सबसे मशहूर गाना तो बता दो. मैंने नहीं सुना. I don't know. How do you not? We grew up to those songs. I didn't grow up to that. ये किस तरह का music है? अच्छा. Maybe she could be an actress or something. Yeah. She could be an actress as well. अच्छा, आपने मेरी suggestion जरूर मानी. You have to go and Google her latest song. और ठीक है. जी आखरी बताइए. Who doesn't know him? ये इनका बस नहीं चले, ये प्रेसिडेंट बन जाए स्कूल के. आप सजेस्ट क्या करेंगे इनके लिए? अल्टरनेटिव करियर. I think he, Tahisha would be a great like he would, he's good at making people smile, so I think he'll be good at like some like talk show, sitting there like being like the, a stand up comedian, like just be there to in, like you know make people like smile. Like so sweet. Talk show host mazay ka hoga inka. Tahisha is a very sweet person. Yeah. Have you met him? अरे जो जो बातें इतना हम इनसे देखे हैं, he's very sweet. I feel like he's always taken like in a way different way, but he's very sweet. He has a sweet personality. Career नहीं suggest है, एक sweet बंदे का career क्या होता है? Career बंदे का ये sweets की दुकान हो सकती है. Sweet talk show हो सकता है, तो बड़ा अच्छा. Sweet लोगों के talk show होते हैं, ठीक है, ज़्यादा बोलने वालों के. I feel he could be a great motivational speaker. Yeah, that he was. है ना? I feel like you just इंसान में इतना confidence होना. हाँ. Just be proud of who you are. Yeah, he's very comfortable. Very comfortable in his own skin.
know, मैं जो करता हूँ, I've heard इनकी movie आ रही है, just by the way. You will watch it, right? I'll watch it for sure. अच्छे आंसर्स थे आप लोगों के, जबरदस्त. अच्छा जी, मुझे बताइए आप लक्स स्टाइल अवार्ड्स में जो बाकी कैटेगरीज हैं, सो अपने अलावा किस कैटेगरी में इंटरेस्ट है, हु आर यू रूटिंग फॉर? तीन चार कैटेगरीज हैं जो हमारे दोस्त हैं उन्हीं का हमें बताया, मतलब एक ऑब्वियसली एक उज़ैर की कैटेगरी है जिसमें बहुत अच्छी. आई रूटिंग फॉर हिम. नो, हिम ऑब्वियसली ही बेटर. वैसे नहीं, टू बी एट ऑल ऑनेस्ट, नहीं Uzair for you know album of the year and video mein hamara dost hai Salman Shaukat, uski video Shabash Shigri ne banayi hai, ye sare Islamabad ke log hain. Ha, I know, I know. Slow ki Salman ki video Aisha aur Shabaz ne banayi, it's called le chalun le chalun, so that's a really good video and it's nominated for video nominated. To I'm actually rooting for both of them, unki hero unka ek gana hai, uski video bhi bahut achhi hai, bahut animated, badi achhi. Ali Rehman nominated best supporting actor.